तो इस घर को आप देख सकते हैं, इस घर की कॉलम खड़ी हो चुकी हैं और इसका बीम भी ढला चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कॉलम में, वहाँ पे हमने जो रड है वो छोड़ दिया ऊपर में, ऊपर की दीवारें खड़ी करने के लिए। और यहाँ छत के लेवल तक हमने दीवार को उठा दिया है। तो ये आप देख सकते हैं, ये है एक छोटा सा हॉल और ये है दीवार। ये है एक छोटा सा रूम और इसके बगल में है एक किचन। तो अभी तक ये ढलाया नहीं है, ये अंडर कंस्ट्रक्शन वर्क है। तो आप कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।